Hello students, how are you? A very warm welcome to this chemistry session. Myself, Vinita from Catch 25 Science Academy is here with topic solid state. So, we are doing today part 4, that is type of packings. I'll give you a short introduction of type of packings and types of voids and then we'll solve question on it. Okay? So let's start all of you. So types of packing in crystalline solids. Teen type ka packings hota hai. One dimensional, two dimensional, three dimensional. Now in one dimensional there will be only one dimension length. Okay. In two dimensional there will be length as well as height. And two dimensional packing do type ka hai. AAA, ABAB. In three-dimensional packing, there will be a three-dimension length, height and width. And it is of three types. AAA, ABAB, ABC, ABC type of packing. Jitna ye topic, aisa topic hai, types of packing, which is means felt difficult to many students. Confusing लगता है इसीलिए उसको एकदम मैंने simplify किया करके यहाँ पे मैंने types of packings को लिख दिया है. Okay? जितना easy कर बहुत easy करने का कोशिश मैंने ये topic को किया है इस video में. Okay? Now you can see on screen one dimensional packing. So here you can see there is only one dimension, length. Okay. Now, this is also known as linear type of packing. It is also known as linear type of packing. Now, if you consider this atom is surrounded by two atoms, one and two. Okay. So, इसका coordination number क्या रहेगा? 2 रहेगा. Coordination number is number of atoms surrounding the particular atom. It gives, coordination number gives us the number of atoms which are surrounded a particular atom. So, here if you consider that atom, it is surrounded by 2 atoms. So, coordination number is 2. Now next is two-dimensional packing. Now in two-dimensional packing, first we are going to do is AAA type of packing. Now in AAA type of packing, here we have length and here we have height. Two dimensions are present. Now why AAA naam diya hua hai? You can see here all packings are of same type. Ek atom ke niche dusra. All atoms are of same arrangement. Sab atoms ka arrangement kaisa hai? Same hai. Ek ke niche, ek ke niche, ek. So that's why this is known as AAA type of packing. Or it is also known as square type of packing. Okay. Q square type of packing bolde. If you can see here. If you consider this atom, you can see square type of arrangement hai. है ना, सो इसीलिए स्क्वायर टाइप ऑफ पैकिंग बोलते हैं. नाउ सिमिलरली कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है इसका? व्हाट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर फॉर दिस? इट इज 4. 1 2 3 4. इट इज सराउंडेड बाय 4 एटम्स, सो कोऑर्डिनेशन नंबर इज 4. अभी यहां पे वॉइड्स कैसे है देखो. इट इज स्क्वायर शेप वॉइड. इट इज अ स्क्वायर शेप वॉइड्स. ओके. Now next is ABAB type of packing. Now in ABAB type of packing, A and A will have same type of packing and B and B will have same type of packing. You can see A ke atoms ek ke niche and ek ke niche means ek hai. Now they have same type of arrangement and of B you can see ek ke niche. So they have same type of arrangement. ओके, बी बी का अरेंजमेंट सेम है, ए ए का अरेंजमेंट सेम है. सो ऐसे दो टाइप्स के अरेंजमेंट आर कमिंग इन दिस टाइप. सो इट इज नोन एज ए बी ए बी टाइप ऑफ पैकिंग. नाउ इफ यू कंसीडर दिस एटम, इट इज सराउंडेड बाय हाउ मेनी?
सिक्स एटम्स, सो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर इज सिक्स एंड इट इज ऑल्सो नोन एज हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग, hexagonal type of packing. Now why hexagonal type of packing? You can see here atoms ka arrangement kaisa hai, hexagonal shape mein hai, isliye hexagonal type of packing. Now this is two dimension, length and height, so it is coming under 2D packing. Okay, now next is three dimensional packing ka AAA type of packing. Now here you can see there is height, there is length and there is width. AAA type, AAA type. All arrangement of atoms are same. सब same type के arrangements हैं. So that's why it is named as AAA type of packing. Now this type of packing is also known as simple cubical packing. Now here you can see if I draw a cube, you can see here which I have already drawn. Now on every corner of atom there is, in every corner of cube there is atom, hai na, in every corner there is atom, so therefore it is known as simple cubical packing. Ab iska agar mujhe coordination number dekhna hai, you consider this atom 1 2 3 4. Now for this atom, इसके आगे एक एटम रहेगा, इसके पीछे एक एटम रहेगा, सो कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है, 6 है. ओके, कोऑर्डिनेशन नंबर कैसा है, 6 है. नाउ नेक्स्ट वी आर गोइंग टू डू इज ABAB टाइप ऑफ पैकिंग, बट इट विल बी अ थ्री डायमेंशनल, ए लेयर बी लेयर, ए लेयर बी लेयर. This is A layer, B layer, A layer, B layer. So यहाँ पे atoms कैसे है, A A के atoms same है, B B के atoms same है. Now इसी को यहाँ पे इन लोग ने ऐसा थोड़ा अच्छे से बनाया हुआ है, ये देखो, this is A layer, B layer, A layer, B layer. So now if you see here, B and B का arrangement same है, A A का arrangement same है, but यहाँ पे length है, breadth है and width भी है. Width is also there, so this is coming under three dimensional. Now this, अगर इसको हम लोग merge करते हैं तो देखो ये hexagon बनता है, it is forming an hexagon. Okay, this is A layer. Now if you see here, this is A layer, this is B layer and this is C layer. ये पूरा C layer है, ये पूरा B layer है and ये पूरा A layer है. So this are the ABAB टाइप ऑफ पैकिंग, जो क्या करता है, हेक्सागोनल क्लोज्ड पैकिंग बनाता है. क्या बनाता है, हेक्सागोनल क्लोज्ड पैकिंग. सो ABAB टाइप ऑफ पैकिंग इज ऑल्सो नोन एज हेक्सागोनल क्लोज्ड पैकिंग, HCP. ओके, अल्टरनेट लेयर्स आर सेम. Coordination number कितना है. Now if you consider this atom, if you consider this atom in the center, ये center वाला atom, it is surrounded by 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, है ना. सो कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है, 12 है. सो दैट एटम इज एक्चुअली सराउंडेड, टच्ड बाय 12 एटम्स. सो ये जो लेयर है, इसका सेंटर वाला एटम, ये उसके खुद के लेयर के 6 एटम्स से सराउंडेड है, 3 ऑफ दिस बी एंड 3 ऑफ दिस बी. सो ऐसे करके वो टोटल 12 एटम से कनेक्टेड है, बॉन्डेड है, सराउंडेड है. सो कोऑर्डिनेशन नंबर इज 12. नाउ पैकिंग एफिशिएंसी इसका कितना होता है, 74% होता है.
एंड पैकिंग 74% है, इसके लिए वॉइड कितना है 26%। ठीक है, तो इसका 74 कैसे आता है ये अपने को सिलेबस में नहीं है, सो आई एम नॉट डूइंग द डेरिवेशन, बट यू जस्ट हैव टू रिमेंबर पैकिंग एफिशिएंसी 74%। नेक्स्ट पैकिंग इज एबीसी टाइप ऑफ पैकिंग। सो नाउ इन एबीसी टाइप ऑफ पैकिंग ऑल द लेयर्स विल बी डिफरेंट, यू कैन सी हियर, दिस इज ए बी सी, अगेन ए बी सी, ऐसा वो कंटिन्यू रहेगा, तो ऑल लेयर्स आर ऑफ डिफरेंट टाइप, यू कैन ऑल्सो सी हियर, ये देखो ये ऐसा है, दिस इज बी एंड सी, देखने के लिए तीन तीन दिख रहा है बट वो सेम नहीं है, बराबर से देखो सी एंड बी आर इनवर्स ऑफ ईच अदर, सो ए बी सी ऐसा वो चालू रहेगा। सो ए बी सी ऑल लेयर्स आर डिफरेंट, ऑल लेयर्स आर डिफरेंट। नाउ कोऑर्डिनेशन नंबर अगर हम लोग देखेंगे इसका, नाउ यू कंसीडर यहां पे एक एटम है, यहां पे एक एटम है, ठीक है, अब इसके इसके नीचे सी आएगा, हाँ इधर सी आएगा, सी ले, नाउ इधर कितने हैं एटम्स, सिक्स एटम्स, 1 2 3 4 5 6, ठीक है, यहाँ पे 7 8 9 और नीचे 10 11 12, तो अगेन कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है, व्हाट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर, अगेन द कोऑर्डिनेशन नंबर इज 12, कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है 12 है। नाउ इट फॉर्म्स, यू कैन सी हियर, इट फॉर्म्स एफसीसी, एफसीसी बनाता है ये, विच इज ऑल्सो नोन एज क्यूबिकल क्लोज्ड पैकिंग, क्यूबिकल क्लोज्ड पैकिंग, एफसीसी एंड क्यूबिकल क्लोज्ड पैकिंग इज सेम, क्यूबिकल पैकिंग में एक यूनिट जो होता है क्यूब का वो एफसीसी होता है, फेस सेंटर्ड, सो दोनों भी सेम ही होते हैं, क्लियर ऑल ऑफ यू। अब इसका पैकिंग एफिशिएंसी कितना है, व्हाट इज द पैकिंग एफिशिएंसी फॉर दिस, वी हैव डन इन लास्ट वीडियो, अगर वीडियो मिस किया है यू कैन सी इट ऑन यूट्यूब, पैकिंग एफिशिएंसी इज 74% एंड वॉइड कितना है 26%, वॉइड इज प्रेजेंट, ओके ऑल ऑफ यू, दिस इज क्लियर। सो दिस वॉज अबाउट द पैकिंग types of voids, tetrahedral void and octahedral void, there are two types of voids, okay, tetrahedral void, tetrahedral voids are made up of four atoms, this is a layer jo yahan pe blue se denote kiya hai wo a layer hai and ye jo hai upar wo b layer hai, so this is a tetrahedral void, okay, you can see here this is a layer aur uske upar ek b layer ka atom rakha hua hai, so it is an tetrahedral, tetra yani char heads, so four atoms, four heads, 1 2 3 4, this is a layer aur uske upar kya kiya hai b layer ka, or you can take this is a layer और उसके ऊपर क्या किया है बी लेयर का एक एटम रखा हुआ है, तो उसका शेप कैसा होता है टेट्राहेड्रल शेप होता है, ओके सो इसके लिए इसको टेट्राहेड्रल वॉइड बोला जाता है। नाउ टेट्राहेड्रल वॉइड देखो कैसे बनता है, एफसीसी में कैसा बनता है, नाउ ये फेस सेंटर का एक एटम, इसके फेस सेंटर का एक एटम, इसके फेस सेंटर का एक एटम, सो दिस इज ए ए ए लेयर और ये बी लेयर है, ए ए ए लेयर एंड दिस इज बी लेयर, इसको मर्ज किया तो ए बी लेयर को मर्ज किया तो क्या बना हेक्सागोनल वॉइड। सिमिलरली यू कैन सी हियर, ये एक लेयर, ये एक एटम, ये एक एटम और ये एक एटम, ठीक है, आई विल ड्रॉ, दिस एटम एंड दिस एटम, ये हो गया ए लेयर का और ये हो गया बी लेयर का, तो यहाँ पे जो वॉइड रहेगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे टेट्राहेड्रल वॉइड, दिस इज नोन एज टेट्राहेड्रल वॉइड। सो टेट्राहेड्रल वॉइड्स यू कैन सी दे आर प्रेजेंट ऑन डायगनल्स, ओके डायगनल्स पे प्रेजेंट होते हैं, टोटल फोर डायगनल्स आर प्रेजेंट,
कितने डायगोनल्स होते हैं? फोर डायगोनल्स आर प्रेजेंट. नाउ ऑन फोर डायगोनल्स इन एवरी, ये एक डायगोनल है, एक डायगोनल पे दो वॉइड्स हैं. सो ऑन वन डायगोनल यू कैन सी टू वॉइड्स. सो टोटल कितना हो गया? फोर इंटू टू दैट इज एट वॉइड्स. ओके, टोटल देयर विल बी फोर इंटू टू एट वॉइड्स. तो टेट्राहेड्रल के कितने वॉइड्स होते हैं? इफ यू टेक इन एफसीसी देयर आर टोटल एट टेट्राहेड्रल वॉइड्स. ओके, नाउ नेक्स्ट इज ऑक्टाहेड्रल. अभी ऑक्टाहेड्रल यानी नाम से नहीं जाओ, एट हेड्स नहीं प्रेजेंट है, यहाँ पे सिर्फ सिक्स हेड्स प्रेजेंट होते हैं. अभी देखो कैसे. नाउ ये जो ब्लैक से जो बनाया हुआ है दैट इज ए लेयर, दिस इज बी लेयर. सो ए लेयर एंड बी लेयर, और बीच में जो वॉइड बनेगा वो क्या होगा? ऑक्टाहेड्रल. सो टोटल यहाँ पे सिक्स एटम्स है, सिक्स एटम्स के अरेंजमेंट से ऑक्टाहेड्रल वॉइड बनता है. सो नाउ हियर यू कैन सी ऑक्टाहेड्रल वॉइड कैसा होता है, डबल प्रिज्म के जैसा. मींस अभी टेट्राहेड्रल को कैसा होता है, एक दो तीन, ये हो गया बेस और इसके ऊपर ये एटम. ठीक है, अब ऑक्टाहेड्रल में क्या होता है, वन टू थ्री फोर, ऐसा चार बेस होता है, इसके ऊपर एक एटम, नीचे एक एटम, मींस ऐसा सिक्स एटम्स. ओके, यू कैन सी हियर दिस इज द बेस, वन टू थ्री फोर, इधर एक एटम, इधर एक एटम. तो इसके इसके बीच में जो बनेगा वॉइड वो क्या रहेगा? ऑक्टाहेड्रल वॉइड रहेगा. ठीक है, सो दिस इज ऑक्टाहेड्रल वॉइड. ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स आर मेड अप ऑफ टू लेयर, ए बी लेयर एंड विथ सिक्स एटम्स. नाउ लेट्स सी द एमसीक्यूज. The unit cell present in ABC ABC type of packing of atom is. ABC ABC में क्या present होता है, कौन सा packing present होता है? Yes all of you, ABC ABC consist of face centered cubical packing. So answer is C. Unit cell present in AB AB. AB AB में क्या प्रेजेंट होता है? हेक्सागोनल क्लोज्ड पैकिंग प्रेजेंट होता है. एम्प्टी स्पेस इन हेक्सागोनल क्लोज्ड पैक्ड स्ट्रक्चर इज, सो हेक्सागोनल में 74% इज पैकिंग. सो वॉइड कितना है, एम्प्टी स्पेस कितना है? 26%. नाउ ये दोनों भी क्वेश्चंस देखो सेम टाइप के हैं, इसीलिए मैंने सेम स्क्रीन पे किए हुए हैं. नंबर ऑफ ऑक्टाहेड्रल साइट्स पर स्फीयर इन एफसीसी. सो रिमेंबर वन थिंग, इफ यू हैव एन नंबर ऑफ एटम्स तो टेट्राहेड्रल वॉइड जो रहेगा इट विल बी 2n एंड ऑक्टाहेड्रल वॉइड जो रहेगा वो n रहेगा. ओके, फॉर एग्जांपल इफ यू टेक FCC, FCC कंसिस्ट ऑफ फोर एटम्स, तो यहां पे टेट्राहेड्रल वॉइड्स कितने रहेंगे? 8, 2n ना, डबल. एंड ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स कितने रहेंगे? 4 रहेंगे. सो सिमिलरली अगर n के लिए n है, 4 के लिए 4 है, तो पर स्फीयर यानी एक एटम के लिए, एक एटम के लिए ऑक्टाहेड्रल वॉइड कितना रहेगा? एक रहेगा. एंड फॉर पर स्फीयर यानी चार, इफ देर आर फोर एटम देर आर एट, तो एक के लिए कितना? टू ना, फॉर पर इट इज टू, डबल. ओके, नाउ सी दिस क्वेश्चन. एनायन ए फॉर्म्स हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग and cation B occupy two-third octahedral void. So A जो है वो HCP arrangement कर रहा है. अब HC में कितने atoms होते हैं मुझे पता नहीं, so I'll take it X. Now B is doing octahedral voids. B is going in octahedral voids. So octahedral voids में उन लोगों ने condition दिया है two-third is filled. So if this is X, octahedral voids are also going to be X.
बट कंडीशन क्या है, टू थर्ड ऑक्यूपाइड है, सो क्या आएगा, टू बाई थ्री इंटू एक्स. वॉट इज द जनरल फॉर्मूला, विल राइट डाउन द रेशियो. दिस इज एक्स एंड दिस इज टू बाई थ्री एक्स, एक्स एक्स कैंसल, सो इट विल बी थ्री इज टू टू, सो ए थ्री बी टू. In closed packing of atom, size of tetrahedral void is greater than octahedral void? Wrong. Size of octahedral void is equal to octahedral void? Wrong. Size of tetrahedral void is smaller than octahedral void? Correct. ये चार एटम से बना है, उसका साइज इज comparatively smaller than that of octahedral. In closed packing of atom, there are one octahedral void and one tetrahedral and two octahedral per atom. No, if you have one atom, you will have one octahedral void and two tetrahedral voids. So it will be B. The compound Z is formed by two elements Y and Z. Z क्या कर रहा है? CCP यानी FCC, closed क्यूबिकल क्लोज्ड पैकिंग इज ऑल्सो नोन एज एफ सी सी. सो जेड कितना है? 4 है. एंड एटम वाई ऑक्यूपाई 1/3 ऑफ टेट्राहेड्रल वॉइड. सो ये कितना होगा? इफ दिस इज 4, देन इफ दिस इज गोइंग इन टेट्राहेड्रल वॉइड, इट विल बी 8, बट इट इज 1/3 ऑक्यूपाइड, सो इट विल बी 8/3. अब इसका रेशियो लेते हैं, 1 जा 2 जा, सो इट विल बिकम हाउ मच, 2/3 is to 1, दैट इज 2 is to 3, सो y2 z3. Y2Z3 A is the correct answer. A metal crystallizes into lattice containing a sequence of layer AB, AB, AB. What is the percent void left in lattice? AB, AB कौन से type का packing करता है? Hexagonal closed packing. So इसका जो void होगा वो कितना होगा? 26%. 74% is the packing efficiency. So this was my last question. I hope तुम लोगों को समझ में आया रहेगा, easy हो गया रहेगा packings में क्या क्या पढ़ना है. जितने मैंने points बताए that are very important points, उतने points तुम लोग को पता होने ही चाहिए packings के बारे में, और वो points पे ही questions आते हैं. Okay, so समझ में आया है video, please लाइक करो वीडियो. एंड इफ यू हैव नॉट सब्सक्राइब टिल येट, प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल कैच 25 साइंस अकेडमी. थैंक यू सो मच, टेक केयर.